अस्सलाम वालेकुम। मैं इंजीनियर वलीद बात कर रहा हूँ। आज जो है हमारे साथ एक बहुत ही मशहूर शख्सियत हैं, जो कि एनवायरनमेंट, वेस्ट मैनेजमेंट एंड क्लाइमेट चेंज के एक्सपर्ट हैं। आज जो है मेरा बहुत सारे मेरे क्वेश्चन थे जिसमें से जो कि मैं आज पूछने आया हूँ उनसे। तो उसी के हवाले से मैं चाह रहा था कि एक लाइव इंटरव्यू हो जाए। तो अब इनसे आगाज़ करते हैं कि सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर वो क्या नाम है, मेरा क्वेश्चन पहला ये है कि एक तो जो हमारा लास्ट ईयर जो फ्लड्स आया है, तो क्या वो अभी भी आने के चांसेस हैं या नहीं इस साल भी? वलीद देखें, ये हमें तैयारी करनी चाहिए कि ये हर साल आएगा और हर साल पहले से ज़्यादा आएगा। हम एक ऐसे पड़ोसी के साथ रहते हैं कि जो इंटरनेशनल कानून की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। जो सिंध ताश माहिदा है उसके मुताबिक अगर वो अमल करें सही तरह तो हमें बिल्कुल मुश्किल कम होगी। लेकिन हमारी अपनी भी कोताहियाँ हैं, इनको हम कवर करते हैं। ये जो सिंध ताश का माहिदा है उसमें वो वो दरिया जो हमारे नहीं है उनमें पानी छोड़ सकते हैं, क्योंकि उनके डैम्स पर प्रेशर आ रहा होता है। पंजाब में भी उतनी ही बारिशें होती हैं जितनी कि हमारे यहाँ होती हैं, और इंडिया में भी। तो उनको पानी तो छोड़ना है, हमें पता होना चाहिए कि वो पानी छोड़ेंगे, और हमारे एक्सपर्ट्स को ये पता होना चाहिए कि कितना पानी छोड़ेंगे। ये एक मसला है। तो ये आपके सवाल के जवाब में मैं ये कह सकता हूँ कि ये फ्लड्स आएंगे, आते रहेंगे। हमें इसके लिए बहुत ज़्यादा तैयारी करनी होगी और बहुत ज़्यादा काम करना होगा। सर मेरा इसमें एक और क्वेश्चन था कि ये जो कौन सी रिस्पॉन्सिबल एजेंसीज हैं जो कि इसको जिनकी ये जिम्मेदारी है? अच्छा, इससे पहले कि हम उस पर जाएं, मैं आपको ये एक्सप्लेन करूं कि 2025 में जो तबाही हुई थी वो क्यों हुई। ठीक है। इसलिए कि हमने दरिया का एक हिस्टोरिकल रास्ता है, उसकी एक विड्थ है जी। और उसके अंदर हमने एनक्रोचमेंट शुरू कर दिया। उसमें हमने सोसाइटियां बना दी और उसके अंदर हमने जो कच्ची आबादी, परमानेंट डेवलपमेंट ये कर दिए, और वो जो रास्ता था वो कम होते होते इतना कम रह गया कि अब उसको बाहर निकलना ही है। तो ये होता रहा है, और ये जो 2025 में we have experienced this, कि what happens when encroachments are done and the path of the river is narrowed down because of these developments. तो अब इसमें जो हमारा नुकसान हुआ है, इंडिया ने पानी भी छोड़ा, और अब एक और जो हमारी कोताही है वो ये है कि हमारे जो हेडवर्क्स हैं, हमारे जो बराजेस हैं, वो अंडर कैपेसिटी है, वो फ्लड को ले नहीं सकते। तो इस पे हम आगे बात करते हैं। ठीक है सर, वो मुझे इसमें ये है कि जिस तरह अभी भी मौसम वही है, अभी बारिशों का मौसम आने वाला है। तो अब हम कौन से ऐसे इकदाम करेंगे? एक तो ये है कि वो कंटिन्यूस एफर्ट तो है कि वो जो रोज़ाना आपने करनी है, लेकिन अभी ये जो सीरियस इशू आने वाला है, यानी कि बारिशें फ़ौरन आने वाली हैं, तो इसको हम किस तरह से अब फ़ौरन इसका हल क्या है कि हम जो करें? इसके दो तीन सिंपल चीजें। पहले ये कि आप देखें कि हमारे यहाँ फ्लड को रोकने के लिए कौन सी अथॉरिटी है, वो उसका नाम है फेडरल फ्लड कमीशन। ठीक। फेडरल फ्लड कमीशन बदकिस्मती से उसका अपना कोई बजट नहीं है। उसको बजट मिलता है वापडा से। ठीक। और वापडा के पास जो बचा खुचे पैसे होते हैं वो इनको दे देते हैं। बट दिस entity, if it has to become effective, has to have its own budget allocation. ठीक हो गया। नंबर 2, इनका जो टेक्निकल नो हाउ है वो कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए। एक 2010 के फ्लड के बाद एक कमीशन, बल्कि हाई पावर्ड कमेटी बनाई गई थी। उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट शख्स थे, डॉक्टर शुल्स, नीदरलैंड से हैं, और नीदरलैंड सबसे ज्यादा
फ्लड्स को, रिवर्स को समझता है। उन्होंने कुछ डिजाइन प्रपोज किए थे मैंगमैन के। उन्होंने ये बताया था कि कंट्रोल स्ट्रक्चर्स को क्या करना है, और वो वाला जो रिकमेंडेशन थी वो सारे डोनर एजेंसी ने अप्रूव कर दी थी। हमें $11 बिलियन उन्होंने पैसे दे दिए थे। अब ये देखें, इंतहाई हमारी नाअहली है, बदकिस्मती है कि हमने वो पैसे लिए और उनकी किसी रिकमेंडेशन पे अमल नहीं किया, और हमने थोड़े से पैसे खर्च किए एडमिनिस्ट्रेटिव चीजों पर, इस पर उस पर, और तो वो एजेंसीज इतनी नाराज हुई कि उन्होंने पैसे वापस ले लिए। पैसे भी थे, हमारी प्रॉब्लम भी थी, हमें एडवाइस भी मिल गई थी, उसके बावजूद हमने फायदा नहीं उठाया। तो ये बड़ी एक हमारे लिए फिक्र अंदेज बात है ये कि अच्छा। तो अब मैं आपके पास आता हूँ कि माफ कीजिए, एम्बैंकमेंट का एक खास डिजाइन होता है तो फ्लड को रोकने के लिए। पहले तो यह है कि हमने जो नैरो पाथ था उसके पास जाके एम्बैंकमेंट बना दिया, ठीक, तो वो तो डिस्ट्रॉय हो गई होगा कितना भी अच्छा हो। तो एम्बैंकमेंट बनाने के लिए एक तो डिजाइन उसका हमें जो पहले भी रिकमेंड किया है लोगों ने वो फॉलो करना चाहिए। अपना डिजाइन फॉलो नहीं करना चाहिए। हमारे डिजाइन जो हैं वो कट एंड पेस्ट हैं एंड दे हैव फेल्ड। तो वो डिजाइन अडॉप्ट करें जो कि उस हाई पावर्ड कमेटी ने किया था। नंबर 2, दरिया का नेचुरल हिस्टोरिकल रास्ते को हम स्टडी करें और एम्बैंकमेंट को उस रास्ते के बाहर ले जाएं। ठीक है, ठीक है। अब दुनिया के बड़े शहर हैं बहुत, जैसे बुडापेस्ट है, जर्मनी के बहुत सारे शहर वो हैं। रिवर राइन जो है वो बहुत सारे शहरों के अंदर से गुजरता है। ठीक। इसी तरह जो यूके, ब्रिटानिया में लंदन के पास से उनका जो रिवर है वो भी गुजरता है। ठीक। इतने शदीद फ्लड नहीं आते वहां, बहुत कम आएगा अगर आया होगा तो। लेकिन मैं आपको यूरोप का बताता हूं कि उन्होंने क्या किया। रिवर का रास्ता, उसके बाद प्रोजेक्टेड ऐसा एरिया जो दरिया के राइज होने से जिसमें पानी आ जाएगा। ठीक है। जैसे हम कच्चे की आबादी कहते हैं या कुछ, तो वो एरिया छोड़ा हुआ और उसके बाद एम्बैंकमेंट बनाया हुआ। तो आप इसको अगर विजुलाइज करें तो एम्बैंकमेंट है, उसके बाद एक प्लेन एरिया है और उसके बाद रिवर, उसके बाद तो फिर रिवर कभी भी फ्लड आउट नहीं होता। ठीक हो गया। तो अभी हमने यही था कि अब इसको एक तो शॉर्ट टर्म में कि किस तरह से इसको इस पर काबू किया जाए। शॉर्ट टर्म में क्या करें, तो ठीक है। शॉर्ट टर्म में ये है कि पहले तो हमारे हेडवर्ड्स बराजेस अंडर डिजाइन है, ठीक, फ्लड के लिए जी, उसमें गेट्स और ऐड करें। साइड में एक और हेडवर्ड बनाए या बराज के गेट्स को एक्सपेंड अगर हॉरिजॉन्टली नहीं कर सकते साइड से करें। तो सारे स्ट्रक्चर्स को स्टडी करने के बाद उनको हाईएस्ट एक्सपेक्टेड फ्लड फॉर नेक्स्ट 10 इयर्स और 20 इयर्स और 25 इयर्स के लिए डिजाइन करना चाहिए। ठीक है। और उस पर काम करना चाहिए। वो तो अभी कर सकते हैं ना, भाई पैसे एलोकेट करें, उसको काम करें। अगर एक हेडवर्स के में 10 बेस हैं तो आप 3 और 3 6 और ऐड कर लें। मतलब ये कैलकुलेशन से करना होगा ना। इसी तरह सखर बराज को कर लें। लेकिन सखर बराज का जो डिजाइनर था वो हमारे डिजाइनर से बहुत अकलमंद था। ठीक है। उसने 1.5 मिलियन क्यूसिक के लिए उसको डिजाइन किया। हमने रेत जमा कर करके और गेट्स को तोड़ के और उसको हम 0.9 मिलियन पे ले आए। ठीक। अब जब उस पे से 1.2 मिलियन क्यूसिक गुजरता है तो बहुत ज्यादा स्ट्रेस पड़ती है बैराज पे, और सारे हमें अपने बंद तोड़कर फ्लड को डाइवर्ट करना पड़ता है। ठीक। तो वो नहीं करना पड़ेगा, आप उसको एक्सपेंड कर लें। इसी तरह जो हमारे डैम्स को वापडा मैनेज करती है, उनका डीसिल्टिंग का सिस्टम इंतहाई नाकस रहा है। उनका रिकॉर्ड इतना खराब रहा है, तो उसको भी वो ठीक करें। तो उससे होल्ड करने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी। और नए डैम जहाँ काम हो रहे हैं
वहाँ पे उसको भी हम एक्सपेडाइट करें और उससे जो फ्यूचर प्लानिंग है, जैसे कालाबाग डैम कभी बन सकता है, तो वो भी हम इंक्रीज करें। इंडिया धड़ाधड़ बनाता जाने जी, का बिल्कुल। और हम जो है वो सो रहे हैं। इसके बाद मेरी एक और वो है तो ये हम कि लोग ये जो सॉरी आपको काट रहा हूँ, हाँ, ये जो डीसिल्टिंग आपने कहा है, तो ये कितना टाइम टेकिंग है? यानी क्योंकि अभी तो हमें डीसिल्टिंग इज ए कंटिन्यूअस प्रोसेस और ये हमेशा होनी चाहिए। इसके लिए बजट होते हैं, दरिया में भी करनी पड़ती है, डैम्स में भी करनी पड़ती है, लेकिन पैसे हमारे पास आते हैं और मैं इस मसले पे कुछ नहीं कह सकता कि डीसिल्टिंग प्रॉपरली क्यों नहीं हुई। इसके लिए आप लोग जो परमानेंट पाकिस्तान में रहते हैं वो बेहतर जानते हैं कि उसकी वजह क्या है। मेरा ख्याल है कि हम लोग जितने भी यंग लोग हैं उनको आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि हम लोग इस चीज पे बात नहीं करते, तो इस वजह से उनको ये लगता नहीं है कि ये चीज भी इम्पोर्टेंट है ये भी हमारे लिए। इम्पोर्टेंट है, बिल्कुल सही है। तो मेरा ख्याल है कि हर किसी को आवाज उठानी चाहिए, जैसे भी उठा सकता है सोशल मीडिया के थ्रू। आजकल ये बहुत पावरफुल हथियार है हमारे पास, तो इसके जरिए हम सबको जो है आवाज उठानी चाहिए। अवेयरनेस में तो बाकी आप हमें बताएं कि किस तरह से इसको हम ठीक कर सकते हैं। ओके, एक तो मेरा ये है कि फेडरल फ्लड कमीशन को वापडा के अंडर से निकालें, ठीक है, और उसकी मौजूदा सूरत को चेंज करें। ठीक है। और इसमें मेरा अपना रिकमेंडेशन ये है कि कोर्स ऑफ इंजीनियर को इन्वॉल्व करें। उसकी वजह मैं बताता हूँ। अमेरिका में सारे फ्लड स्ट्रक्चर, सारे डैम, सारा मैनेजमेंट ऑफ रिवर इज डन बाय कोर ऑफ इंजीनियर्स। ठीक है, तो उनके पास कैपेसिटी है, ऑर्गेनाइज वो बेहतर है। तो फेडरल फ्लड कमीशन अगर उनके साथ मिलकर काम करेगा या उनके अंडर काम करेगा तो ये बेहतर एंटिटी बन जाएगी। ठीक है, ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है। तो सर ये जो वर्ल्ड है, जो दुनिया है, वो भी तो उनमें भी फ्लड आता है, तो वो उसको किस तरह से मैनेज कर रहे हैं? एक तो आपने बता दिया है कि जो उनकी इंक्रोचमेंट है वो वहां पे वो नहीं बनाते जिस तरह हम बना रहे हैं। दूसरी वो डीसिल्टिंग करते हैं टाइम पे, ठीक है। और दूसरी और क्या चीजें कर रहे हैं, जिस तरह बांग्लादेश में या दूसरे हमारे जो नेबरिंग कंट्री है? देखिए, बांग्लादेश में कितने तूफान आते थे, जी, कितनी तबाही होती थी। जी, अब उतनी नहीं होती, क्योंकि उनका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने चेंज किया है जी। उन्होंने रिवर के गुजरने के रास्तों को बड़ा किया है, उन्होंने कंट्रोल स्ट्रक्चर्स बनाए हैं, बहुत ज्यादा प्रोग्रेस किया बांग्लादेश में जी। और भाई ये कुछ लोगों को भेजिए नीदरलैंड, उनके सिस्टम्स को देखें। वो क्योंकि नीदरलैंड का लेवल सी लेवल से नीचे है जी, तो उनका पूरा सिस्टम पानी को रोकने, कंट्रोल करने और मैनेज करने में खर्च होता है जी, बिल्कुल। तो उनसे सीखें जी, बिल्कुल। मैंने जैसे आपको मेंशन किया था, डॉक्टर शुल्ट्ज अभी भी एक्टिव हैं, उनको इंगेज कर सकते हैं, उनको बुला सकते हैं जी। और लेकिन इसके लिए इंतहाई जरूरत है कि इंटरनल कैपेसिटी बिल्डिंग हो और हम ईमानदारी से भी काम करें कि जब हम एम्बैंकमेंट बनाएं उनको उस डिजाइन पे बनाएं और उसको उस स्पेसिफिकेशन पे बनाएं कि वो टूटे ना और वो गाइड करें। लेकिन ये एक कॉम्बिनेशन है, डैम्स, कंट्रोल स्ट्रक्चर्स, रिवर बेड और बैराजेस। तो डैम तो एक हो गया लॉन्ग टर्म में। डैम इज, जब हम डैम बने थे उनकी एक पॉलिसी थी डीसिल्टिंग की जी जी सर। वो अभी अगर आप जाएं बंगला डैम या तरगला डैम पे तो वो बारजे तो वो मौजूद है, ठीक है। लेकिन हमने एफिशिएंटली किया नहीं उसको, बिल्कुल। वी हैव नॉट डन इट एफिशिएंटली। उसको मौसर बनाने की जरूरत है जी। और उसके बाद आगे जो कंट्रोल स्ट्रक्चर्स हैं उनको एक्सपेंड करें, हेडवर्ड्स को और बैराजेस को। और ये काम इतना मुश्किल नहीं है, ये एक साल में किया जा सकता है अगर हम करना चाहें तो। ठीक। तो यानी कि हमें पहले ब्राजीज और हेडवर्क्स जो है इनकी तादाद को बढ़ाने की जरूरत है। तादाद नहीं, इनकी कैपेसिटी इंक्रीज करने की जरूरत है, मतलब उनको बड़ा करें। ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि दूसरा हम डीसिल्टिंग करें कंटिन्यूसली, तो इससे हमारे 90% या 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं। ठीक है भाई, बुडापेस्ट बिल्कुल दरिया के किनारे है, सैलाब क्यों नहीं आता? ठीक हो, ठीक। उसका डिजाइन देखें, जाएं, विजिट करें। तो मैंने जो राइन रिवर है उसमें बोट से ट्रेवल किया है जस्ट टू स्टडी
जी जी कि लोगों ने कंट्रोल मेजर्स क्या लिए हुए। ठीक है। तो टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, हाँ, डोनर्स पैसे देने को तैयार है, हम इस्तेमाल नहीं कर सकते सही तरह से, ये मसला है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तो इसके हवाले से अगर आप कुछ और कहना चाह रहे हैं तो आप बता दें, वरना मैं फिर मेरा ये हम है इजाजत कि देते हैं। रिवराइन फ्लड is a fact, it will be there after year after year. जी कितने हेक्टर जमीन तबाह हो गई है। हाँ, इस दफा आपकी 60% राइस की क्रॉप तबाह हो गई है, 40% कॉटन की क्रॉप तबाह हो गई है। यार ये इस तबाही का जिम्मेदार कौन है? किसी को जिम्मेदारी देनी चाहिए बिल्कुल बिल्कुल। और इस पर बहुत सख्त कानून बनाने चाहिए। एनीबडी हु एनकरेजेस, there has to be a punishment, जी बिल्कुल। there has to be a severe punishment. जी जी बिल्कुल। तो ये जब तक ऐसे नहीं होगा, और मैं ये समझता हूँ कि रिवराइन कंट्रोल फेडरल फ्लड कमीशन की मॉडिफाइड फॉर्म के साथ अगर कोर ऑफ इंजीनियर्स करेगी तो ठीक हो जाएगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तो इसके अलावा हमारा तो मेरा बस यही है कि एक तो जितना एक तो वो जो अगर रिस्पॉन्सिबल पर्सन काम नहीं कर रहा उसका तो कसूर है ही, और दूसरा ये है कि अगर हम लोग उस पर आवाज नहीं उठाएंगे तो हम भी उतने ही कसूरवार। ये तो देखिए, आप लोग जो यंगर जनरेशन है, हम्म, ये एग्रीकल्चर लैंड की तबाही, प्रोडक्शन कम होना, ये आप लोगों का मसला है। जी बिल्कुल बिल्कुल। और वैसे भी अब हमारे जैसे जो ओल्डर जनरेशन के लोग हैं, इनको अपना एक्सपीरियंस देना चाहिए टू दी यंगर जनरेशन, जी बिल्कुल और इनको रिटायर होके देखना चाहिए कि बच्चे कितना अच्छा काम कर रहे हैं, बिल्कुल। वो खुश होना चाहिए उस बिल्कुल पर। ऐसा। लेकिन हमारे लोग क्या करते हैं, और बच्चा इसमें किया अंदर, हाँ, ऐसे नहीं होना जी चाहिए। जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। इतने केपेबल है जिन लोगों से मैंने इंटरफेस किया है, जी जी वो इतने केपेबल है, इतने काबिल है, दे कैन मेक एनीथिंग हैपन, उनको चांस देना चाहिए। जी जी। चले ठीक इंशाल्लाह है, अल्लाह पाक जो है हमारे इस मुल्क के लिए इसमें मदद करेगा आसानी अल्लाह। करे। अल्लाह ताला तो करना चाह रहे हैं, हम नहीं करना चाहते। हम लोग भी उसको चले, करें। इसी के साथ ये काफी लंबी गुफ्तगू हो गई जी है, जी इसको हम दूसरे सेशन में भी ले जा सकते हैं। जी जी इंशाल्लाह। तो इसी के साथ मैं आप सबको खुदा हाफिज कहता हूँ, अल्लाह हाफिज। और मालिया तो हम का जो मेरा एक प्लेटफॉर्म है, उसको भी ज्वाइन करिए और कमेंट्स करिए। और अगर anybody needs a technical know-how in environment, waste management and climate change, हमने एक नंबर आपसे शेयर किया हुआ है, आप कॉल करें एंड आपको वो इंफॉर्मेशन अगर अवेलेबल हमारे पास नहीं हुई तो हम डिजाइन करके दे देंगे आपको। जी अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।